सेंटर और ये हमारी बाइक करवाना है। बाकी हमने H2R का मिरर डलवाया है हमारा लास्ट टाइम। तुम्हें करवाना कुछ? तुम करवाओ पहले, हम देखते हैं। हमको लास्ट टाइम बोले गया था नहीं आऊँगा सरफराज। अच्छा, इतना जल्दी? फाइल इज़ नॉट वर्किंग, तो मैम बोले मुझे। होता ना, इससे एक्सीडेंट भी ज़्यादा होता है भाई। तो भाई अपन सर्विस सेंटर के पास आ गया। ये सर्विस सेंटर और ये हमारी बाइक है, वो सहवाज की बाइक है। तो क्या अभी करवाएंगे सीधा भाई? ये ज़्यादा हो गया टेढ़ा, यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है इस बाइक में, पता नहीं इसमें। वैसे बाकी का लोग देख सकते हो भाई, बहुत खतरनाक लग रहा है ये। पता नहीं इसमें भी, इसमें थोड़ा सा एक्सीडेंट हो गया था यार, इसकी वजह से स्क्रैच वगैरह भी आ रहे हैं, तो इसको भी ठीक करवाना है। बाकी हमने H2R का मिरर डलवाया, मिरर देख सकते हो कितना खतरनाक लुक दे रहा है भाई। और ये मैम आ गई लास्ट टाइम। तुम्हें करवाना कुछ? तुम करवाओ पहले, हम देखते हैं। हमको तो कुछ ना कुछ करवाना ही है। लास्ट टाइम बोल के गया था ना नहीं आऊँगा, लास्ट टाइम बोले गया था नहीं आऊँगा, इसके लिए आया हूँ। अच्छा भी? अरे लास्ट टाइम सर्विस के लिए आया था ना मैंने, तो बोल करके गया था कि सरफराज। अच्छा, इतना जल्दी भूल जाते हो आप? भाई यहाँ पे कुछ बहस चल रही है। ये बहस थोड़ा अच्छा वाला है भाई। बोल रहा फाइल इज़ नॉट वर्किंग, तो मैम बोले मुझे हिंदी नहीं आती क्या? ये सुन के मजा आ गया। ये है अहद है, अच्छा नॉलेज है इसको बाइक के बारे में। देखना आराम से, साइड से सहवाज, इस साइड से आ जा। चलो। ओ चल गई भाई। अरे हेलमेट ले ले मैं भी। तो भाई बाइक अंदर चली गई सर्विस के लिए। हमारी बाइक यहाँ पे है, वो सर्विस होके आएगी, फिर ये भी जाएगी सर्विस के लिए। तो अपन बाइक को अभी सबसे पहले साइड में डालते हैं। और अभी दिक्कत ये दो हेलमेट है भाई, दोनों हेलमेट को कैसे संभालने का यार? वो तो अंदर चला गया। एक हेलमेट। कौन सा कैमरा है ये कैमरा है GoPro, इसका नाम है। क्या बोलते इसका? ये 50,000 से स्टार्ट होता है भाई, महंगा है तभी तो 50। स्टूडियो मेरे पास में देखा था। किसके पास? स्टूडियो में होता स्टूडियो? हाँ। जो फोटो क्लिक करता वो? नहीं यार। तो रिपोर्ट सबके पास रहता है आजकल। तो ये GoPro छोटा कैमरा, अच्छा क्वालिटी है, नहीं गिर नहीं रहा है वो। इसको थोड़ा पकड़ लो आप वहाँ से। बाकी में भाई कंबल है, डलवा ले, मेरे भी डलवा देना यार। डलवा दे क्या सब करवा रहा है? क्या सब करवा रहा है? नॉर्मल सर्विस है, ऑयल चेंज होगा। मेरी चलती नहीं है, ऑयल इनके में 7100 है, ठीक है? ऑयल 7100। तो बाइक आ गई यहाँ पे, ये सहवाज की बाइक है और अपनी बाइक वहाँ बाहर में लगी है, वो मैं होता मैं भाई। तो मिलते हैं गाइस सर्विस के बाद।
चलते हैं ऊपर, देखते हैं कुछ ऐसे सीरीज वगैरह मिल जाए तो अपन डालेंगे। अरे है, लास्ट टाइम मैंने देखा था, कुछ तो मिलेगा भाई। और गाइस अपन नीचे की साइड से ऊपर की साइड में आ रहे हैं, शोरूम के अंदर में। और देखते हैं अपने को कुछ ऐसे सीरीज वगैरह चाहिए, अगर मिलता है यहाँ पे तो ले लेंगे, नहीं तो यहाँ वैसे कुछ है नहीं ज़्यादा देखने को। मुझे ये पसंद है, बट अगर ये लगा होता ना तो इससे एक्सीडेंट भी ज़्यादा होते हैं भाई। बाकी ये सब तो अपने बाइक में लगा हुआ है। और ये रिंग की है, और ये जैकेट जमा का, ये हैंड ग्लोव्स है। हैंड ग्लोव्स थोड़ा सा ठीक लग रहा है देखने में। इसको ओपन कर सकते हैं ना? अरे ये वाइट वाली यार, देख चेक कर सकता हूँ ना इसको कैमरा।